खांसी जुखाम का रामबाण इलाज कौआ बना करके खा लीजिए। 24 घंटे के अंदर आपका खांसी जुखाम जल्दी से ठीक हो जाएगा। एक बार कौआ बनाकर खाइए, पूरे ठंडी में आप लोग का खांसी और जुखाम कभी होगा ही नहीं। देखिए मैं कैसे कौआ बनाती हूँ। अब बहुत आसान तरीके से कौआ बनाना पड़ता है। जैसे खांसी हो गया, ठंडी में जुखाम हो गया, ये इसकी रामबाण है। देखिए ये अदरक है। कढ़ैया में थोड़ा सा सरसों का तेल डाली हूँ और थोड़ा गुड़ डाली हूँ। इसको बनाकर चाट लीजिए।